दोस्तों, आज हम बनाएंगे ये चिकन। ये एक पाव लिए हैं, उसके साथ ये पोटैटो मिक्स करेंगे इसमें, और ये कटहल भी मिक्स करेंगे। आज वही सब्जी बनाएंगे। ठीक है दोस्तों, हम कटहल को पहले छील लेते हैं। उसके लिए अरे सुनो ना, सूरसो प्याज प्याज जैसे तापर मसला अदा लहसुन पेस्ट मसला रेडी हो जाए तापर पातल घंटा तापर चिकन पकई देमा।
नमस्कार दोस्तों, नमस्कार दोस्तों, आप सभी को आप सबको हमारे हमारे यूट्यूब चैनल के इस वीडियो में बहुत बहुत स्वागत है। ठीक है दोस्तों, आज हमारे घर में ये चावल और ये कटहल और चिकन का करी हुआ है। ठीक है दोस्तों, यदि हमारा वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करना, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना और ज़रूर कमेंट करना। ठीक है दोस्तों, हम खाना स्टार्ट करते हैं। ठीक है दोस्तों, आज की वीडियो में बस इतना ही। फिर मुलाकात होगी अगले वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।